So in previous lectures, let us discuss what we studied, what we discussed in the previous lectures. So if you'll see the journey of our syllabus, then we first discussed why this is required, why universal human value is required in our curriculum. So then a lot many such introductory parts, some common terminologies used, like what is meant by happiness, what is meant by prosperity. You have seen what is meant by education, what is meant by sanskar, what is value education, you know? Then values and skills, the difference and complementarily between them. So you have seen, you know, value kya hota hai, skills kya hota hai, value education kya hota hai, or value or skill dono zaruri kaise hai, you know? We have seen that, you know, what is naturally acceptable, wo bhi humne dekha. So we have seen that. Then we have seen self-exploration. Self-exploration kya hai? Hum self-exploration kaise kar sakte hai, hai na? By having a dialogue within. Khud ke saath baat karke, hai na? To have a dialogue within, we can achieve the self-exploration, hai na? Ye dusra chapter tha hamara. Yeah, self-exploration. Then dekha humne ki what is right understanding? And how the right understanding is essential. Right understanding kaise essential hai, wo bhi hum log dekha. Yeah, just one second. आयत गेले आयत ना. हॅलो. यस सर. हा ठीक. यस सर. यस सर. व्हेरी गुड व्हेरी गुड गुड एनर्जी. हा सो व्हाट वी आर डिस्कसिंग इज व्हाट वी हॅव कव्हर्ड सो फार. मी आता मी का सांगतो बिकॉज वी आर ऍट द लास्ट चॅप्टर ना. सो वी आर डिस्कसिंग द लास्ट चॅप्टर. सो दॅट इज वाय जस्ट क्विक रिव्ह्यू आय एम ट्राइंग टू टेक व्हाट वी डिस्कस्ड अँड व्हाट वी स्टडीड. Clear. So then next we started with basic human aspirations and what are their fulfillments, hai na. Hum actually chahte kya hain, hai na. So actually hame happy rehna hai kya, hame prosperous rehna hai kya, hai na. Aur happiness aur prosperity hame continuation mein chahiye kya, hai na. So these things we have seen, hai na, discussed. Ye to kya hai, hamare natural acceptance hai na. So it is naturally acceptable for us to be in continuous happiness. Clear. So these things we discussed. Clear. Then next what we done with is फिर हमने क्या देखा. होलिस्टिक डेवलपमेंट क्या होता है. कॉन्शियसनेस, ह्यूमन कॉन्शियसनेस क्या है. हाउ टू बी, हाउ टू लिव इन ह्यूमन कॉन्शियसनेस, दैट वी स्टडीड.
उसके बाद व्हाट वी स्टडीड इज हैप्पीनेस एंड प्रॉस्पेरिटी. व्हाट इज हैप्पीनेस, व्हाट इज प्रॉस्पेरिटी, इन डिटेल वी डिस्कस्ड, है ना, हैप्पीनेस क्या होता है, प्रॉस्पेरिटी क्या होता है, व्हाट इज डिफरेंस बिटवीन देम. एंड वी डिफाइंड लाइक हैप्पीनेस इज लिविंग इन हार्मनी, है ना. सो लिविंग इन हार्मनी इज हैप्पीनेस दैट वी डिस्कस्ड, है ना, वी केम टू नो. एंड दैट शुड बी नेचुरली एक्सेप्टेबल, वो नेचुरली एक्सेप्टेबल होने चाहिए. Then, उसके बाद we started with this understanding the human being. What is human being? So there that we studied, it is the combination of self and body. है ना? Human being is combination of self and body that we discussed. Clear? Then harmony in the family. In previous chapter we discussed. Harmony in the family and harmony in the society, है ना? उससे पहले देखा था harmony in self. Self में कैसे harmony चाहिए? Self में कैसे harmony आ सकती है? तो वो भी हमने देखा था, है ना? How to get harmony in self. So self में harmony मतलब क्या चाहिए? Harmony of the self with the body. Self की body के साथ harmony चाहिए. Then we can say we are in harmony. Harmony within. तो तब हम उसे कहते हैं harmony in within. Clear. So, उसमें देखा था हमने बॉडी कैसे हार्मनी में रह सकती है. तो बॉडी शुड बी टेकन केयर ऑफ, बॉडी शुड बी नर्चर्ड, इट शुड बी प्रोटेक्टेड. बॉडी को प्रोटेक्ट करना चाहिए, नर्चर करना चाहिए, है ना? But these things we have seen. और सेल्फ के लिए क्या चाहिए, सेल्फ रेगुलेशन कैसे हो सकता है, द फीलिंग ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स बॉडी फॉर नर्चरिंग प्रोटेक्शन, है ना, तो इससे हम अचीव कर सकते हैं. As we discussed, then harmony in the family. So dekha humne family kya hai. Family is the basic unit of society. Hai na, society ka basic unit family hota hai. Wo humne dekha. Then we discussed how to achieve harmony in the family. Family mein sabse zaruri kya hai? To feelings hai. Feelings are most important. Then we have seen does physical facilities required? Physical facilities zaruri hai kya? So uska answer bhi kya tha? Yes, physical facilities are also required, लेकिन उसका क्या है, limited है, है ना, limited. Then we discussed the nine values हमने discuss किए, nine feelings, nine values. उसमें foundational level था trust, trust सबसे foundational level था, we seen, है ना. Then respect, these are the two main basic, and topmost वाला क्या था, so love was the topmost. Clear? Then उसके बाद हमने देखा कि हार्मनी इन द सोसाइटी, सोसाइटी में हार्मनी कैसे आ सकती है. ऑर्डर, व्हाट इज द ऑर्डर, देन यस सर. नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स द लास्ट चैप्टर ऑफ दिस लर्निंग. लेट मी स्टार्ट हियर. शुड वी डिस्कस दिस सिलेबस फर्स्ट? सॉरी, दिस वी शुड डिस्कस सिलेबस फर्स्ट. This one is the fourth chapter. So, what is the syllabus contained for this fourth chapter? Are understanding the harmony in the nature, interconnectedness and mutual fulfillment among the four orders of nature, recyclability and self-regulation in nature. Okay. So, ये दो ही points हमें देखने. Only these two points are there in our syllabus. Then we will end up with our. प्रैक्टिस. ओके, लेट अस स्टार्ट. सो व्हाट इज नेचर, व्हाट डू यू थिंक, व्हाट इज नेचर, हम नेचर किसे कहते हैं, टू व्हाट थिंग वी कॉल नेचर एज. I guess have we discussed understanding harmony in the society? Ye discuss kiya tha, I guess this we have not discussed. This part we will discuss and then we will continue with. Just second, your CC is calling me, Kadam sir. He had some message for you, I guess.
Hello. So today this nothing was special. It was related to lecture adjustment. Actually, he wanted this lecture also. So I said no. Okay. We will continue. What is nature? Before that, I said, have we discussed this? I guess we have not discussed this, no? So what is society? What is crowd? What is battlefield? Yeh reh gaya hai shayad. We have not discussed this, I guess. Let us will go ahead with, these are the basics. Okay, let us will go ahead with. Yeh nahi hua kal hai na? Yeh nahi hua kal. Yeh hua hai na? Harmony from family order to world order. Yeh ho gaya. This we have covered. This we have covered yesterday. So only a few other things are remaining, I guess. What is society? What is crowd? And what are battlefield? Let us will cover this, and then we will move towards the last chapter. This is part two. It is not confusing for syllabus. This content our syllabus mein nahi hai, lekin fir bhi theek hai, hamare notes mein hai, to hum le lete hain. So nothing to worry about. Okay, so far we have explored harmony in the family, in the human being. So in this consequence, the next level of living of human being is society. Sabse aage kya aata hai, uske aage kya aata hai society. Society ke aage kya aata hai rest of nature. Yeah, so we are about to start rest of nature. Prior to that, let us discuss something about the society. So society kya hai? Society kise keh sakte hai? Chana, group of people. Chana, jab log ek saath aate hai, तो उसे सोसाइटी कहते हैं, है ना? जब बहुत सारे लोग इकट्ठा होते तो उसे सोसाइटी कहते हैं। नहीं, उसे सोसाइटी नहीं कह सकते। उसे ये तीन बातें हम कह सकते। फर्स्ट वन सोसाइटी, सेकंड वन क्राउड, एंड थर्ड वन इज बैटलफील्ड। क्लियर? बैटलफील्ड। अब सबसे पहली जो है वो आइडियल कंडीशन है सोसाइटी, है ना? ग्रुप ऑफ पीपल कमिंग टूगेदर फॉर ए पर्टिकुलर रीजन, है ना? जो रीजन क्या, वो रीजन क्या होना चाहिए? सो फॉर लिविंग टूगेदर, साथ में रहने के लिए, देन टू लिव इन रिलेशनशिप, एक दूसरे के साथ रिलेशनशिप में रहने के लिए। रिलेशनशिप में रहना मतलब क्या? एक दूसरे से बात, रिलेशनशिप मध्ये राहायचं म्हणजे काय करायचं? अंडरस्टैंड द फीलिंग ऑफ ईच अदर, एक दूसरे के फीलिंग्स अंडरस्टैंड करना। ट्रस्ट ईच अदर, एक दूसरे पे ट्रस्ट करना। केयर फॉर ईच अदर, एक दूसरे की केयर करना। रिस्पेक्ट फॉर ईच अदर, एक दूसरे का रिस्पेक्ट करना, है ना? देन ऑल दोस वैल्यूज, नाइन वैल्यूज जो हमने सीखे, है ना? सो शेयरिंग दीज नाइन वैल्यूज विद ईच अदर, एक दूसरे के साथ ये नाइन वैल्यूज शेयर करना, उसका मतलब है कि रिलेशनशिप में रहना। लिविंग इन रिलेशनशिप, दैट मीन्स शेयरिंग दोज नाइन वैल्यूज, वो नाइन वैल्यूज शेयर करना। शेयर का मतलब ये नहीं कि सिर्फ आप ही दे रहे हो, सामने वाले ने भी वो एक्सेप्ट करना चाहिए, या फिर आपको रिस्पॉन्ड करना चाहिए, नॉट रिएक्ट। सामने वाला भी अगर आपको रिस्पॉन्ड करता है तो वो क्या हो गया कि म्यूचुअल फुलफिलमेंट हो गया, है ना? तब हम कह सकते हैं कि वी आर इन रिलेशनशिप। और जब वो रिलेशनशिप में रहेंगे, ग्रुप ऑफ पीपल, when the group of people will be in relationship, then we call that as society. tab usse hum kya kehte hain? society kehte hain. crowd ka matlab kya hota hai? bheed hota hai, bheed, bheed hota hai. ab ye bheed kaise? let me give an example. aapko ek example ke sath dekhte hain. kisi sabha hoti hai, hai na? election ke pehle koi to neta, har koi neta sabha leta hai, hai na? सभा लेते हैं। सो वहां पे बहुत सारे लोग इकट्ठा हुए होते हैं। वो सारे लोग वहां पे क्यों इकट्ठा हुए होते हैं? उसकी, उस हर एक की एक्सपेक्टेशन क्या होती है कि ये नेता मेरे लिए कौन सा पैकेज अनाउंस करेगा, मेरे लिए कौन सी स्कीम अनाउंस करेगा, व्हाट स्कीम विच विल बी बेनिफिशियल फॉर मी ही विल अनाउंस, मेरे लिए बेनिफिशियल क्या करेगा, वो सुनने के लिए वो सभी लोग वहां पे आते हैं। वो सभी लोग एक दूसरे से अनजान होते हैं, मोस्ट प्रोबेबली
एक दूसरे से बहुत ज्यादातर अनजान होते हैं, पहली बात। दूसरी बात क्या होती है कि उस भीड़ में दे आर नॉट इंटरेस्टेड टू हैव रिलेशन विद ईच अदर। अब मेरे बाजू वाला जो बात सुन रहा है उससे मुझे कुछ लेना देना नहीं है, मैं क्या सुन रहा हूं वो मुझे जरूरी है। दैट इज आई एम इंटरेस्टेड ओनली इन माय बेनिफिट, आई एम इंटरेस्टेड ओनली इन मी, आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन द पर्सन हु इज नियर बाय। उसे भीड़ कहते हैं जहां पे रिलेशनशिप नहीं है, getting it? मतलब एक्सचेंज ऑफ वैल्यूज नहीं है, वैल्यूज एक्सचेंज नहीं हो रहे आपके उन लोगों के साथ, उस वक्त उस बात को हम कहते हैं क्राउड। लॉट ऑफ पीपल आर कमिंग टूगेदर बट दे आर नॉट एक्सचेंजिंग द वैल्यूज, दे आर नॉट शेयरिंग द वैल्यूज, सो दैट टाइम दैट ग्रुप ऑफ पीपल बिकम्स ए क्राउड, तब वो हो जाता है क्राउड। और उसके बाद आएगा बैटलफील्ड। बैटलफील्ड में क्या रहता है कि लोग तो ग्रुप में है लेकिन हर कोई एक दूसरे के अपोजिशन में है ना। दिस लास्ट पार्ट वी फाइंड नाउअडेज मोर। ये लास्ट वाले दो पॉइंट्स हम ज्यादातर सोसाइटी में देखते हैं। कौन से दो वाले? क्राउड और बैटलफील्ड। आप अगर जाओगे मेट्रो सिटीज में जाओगे ना, तो क्या कहते हैं ना कि हर एक का घर बंद रहता है, दरवाजा बंद रहता है ना। सो दे इवन डोंट नो देयर नेबर्स, वो उनके नेबर्स को भी नहीं पहचानते। दे डोंट नो द नेम्स ऑफ देयर नेबर्स, नेबर्स के नाम पहचानते नहीं है ना। सोसाइटीज होती है बहुत बहुत बड़ी, क्लियर, 100 flats 200 flats इन अ सोसाइटी। एक सोसाइटी में 100 flats है, 200 flats है, 500 flats है, इतनी बड़ी बड़ी सोसाइटीज होती है, लेकिन वो लोग एक दूसरे को पहचानते नहीं। That is crowd. That's the group of people, but they are only interested in their self-development. They are not interested in the people who are nearby. So, उसे हम crowd कहते हैं। और battlefield हम किसे कह सकते हैं? अगर आप सुनते हैं ना हमेशा professional world. So, उस professional world में होता क्या है ना? हर कोई आगे बढ़ना चाहता है। Everyone want to move ahead. हर एक को आगे बढ़ना है, लेकिन हर एक को आगे बढ़ना है इससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है हर कोई दूसरे को पीछे खींचने में भी लगा है। म्हणजे मला पुढे जायचं आहे, दुसऱ्याला पुढे जाऊ देणार नाही, मी त्याला मागे ओढणार आहे। दॅट इज ऑल्सो नाउ यू कॅन फाइंड इन सोसायटी, दॅट ऑल्सो डू कम अंडर बॅटलफील्ड। वो भी बॅटलफील्ड में आता है। यार उससे इतनी सॅलरी कसं मिळवी, त्याला एवढा पगार कसा काय मिळणार, त्याला एवढे मार्क कसे काय मिळले, त्याला मार्क मिळू देणार नाही पुढच्या वेळेस। सो दिस इज व्हॉट बॅटलफील्ड, वेन एव्हर यू विल हॅव अपोजिशन इन युअर माइंड विद द पीपल हु आर सराउंडिंग टू यू, देन यू कॉल दॅट क्राउड एज बॅटलफील्ड, तब आप उस भीड़ को बॅटलफील्ड कहेंगे। सो सोसायटी की जरूरत क्या है? व्हॉट इज रिक्वायरमेंट? इज लिविंग इन रिलेशनशिप, एक्सचेंजिंग द वैल्यूज, वैल्यूज एक्सचेंज करना, उसे हम कहते हैं सोसाइटी। दिस इज द डिफरेंस बिटवीन सोसाइटी, क्राउड एंड बैटलफील्ड। सोसाइटी क्या, सोसाइटी में क्या होता है कि हर एक का गोल एक होता है, एवरीवन्स गोल इज सेम। सो गोल्स क्या होने चाहिए? सी दीज आर द प्रपोज्ड गोल्स, ये प्रपोजल्स है, दिस इज नॉट द ट्रुथ, ये ट्रुथ नहीं है, ये सच्चाई नहीं है, इट्स अ प्रपोजल, यू हैव टू एक्सपेरिमेंट इट, आपको ये एक्सपेरिमेंट करना है आपके लाइफ में, and then you have to evaluate, फिर आपको evaluate करना है, है ना? So right understanding and right feeling leads to happiness in every individual. Right understanding and right feeling leads to happiness in every individual. Then prosperity in every family. Then fearlessness, trust in society. हमने देखा है कल. Then coexistence, it is mutual fulfillment in nature or existence. ये है समाज के common goals. Okay? और जब ये चारों बातें होती है, if a society has all these four things, then we can say there is harmony in the society. है ना? तो society के अगर ये चारों goal होते हैं तो हम उस सोसाइटी को कह सकते हैं द सोसाइटी, देयर इज हार्मनी इन द सोसाइटी। सो वी कैन एक्सप्लोर एंड सी व्हाट इज नेचुरली एक्सेप्टेबल। नेचुरली एक्सेप्टेबल क्या होता है? देखिए,
So right understanding is every human being or only a few to have right understanding, others to follow them. पहली सेंटेंस का मतलब क्या है कि सिर्फ कुछ लोगों को राइट अंडरस्टैंडिंग होगा, बाकी के लोग उन्हें फॉलो करेंगे. ये ठीक है? या फिर एवरीवन, एवरी सिंगल ह्यूमन बीइंग शुड हैव राइट अंडरस्टैंडिंग. व्हाट इज द नेचुरल एक्सेप्ट? द फर्स्ट वन, एवरी इंडिविजुअल शुड हैव राइट अंडरस्टैंडिंग. Then prosperity, prosperity in every family, हर family में prosperity चाहिए, या फिर only few families to have accumulation of the prosperity and others to be deprived and dependent on the few. So naturally acceptable क्या है? Prosperity in every family. Then fearlessness, fearlessness चाहिए क्या society में? Based on trust and affection. Yes, this is naturally acceptable. The state of fear based on mistrust and jealousy, it is not naturally acceptable. Then coexistence in nature is acceptable. Exploitation and domination of nature is not acceptable. Yeah, that is not acceptable. So, look at this figure. ना ये फिगर का यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया है. ओके, सो क्या है कि दिस वी डिस्कस्ड है ना. सो ह्यूमन गोल, मानव का लक्ष्य क्या चाहिए? ये चाहिए है ना. दिस फोर थिंग्स, राइट अंडरस्टैंडिंग एंड राइट फीलिंग, प्रॉस्पेरिटी, फियरलेसनेस एंड कोएग्जिस्टेंस. क्लियर? लेकिन क्या है अभी सोसाइटी में? सोसाइटी में क्या है? सो राइट अंडरस्टैंडिंग नहीं है, अजम्पशंस है. The behavior is depend or governed by assumptions, जो कि wrong है. Then prosperity है क्या? नहीं है. Prosperity से हम deprive हो रहे हैं. क्या हो रहा है? Accumulation हो रहा है. कहाँ पे? कुछ limited families में prosperity का accumulation हो रहा है. कुछ कई ठराविक family मध्ये prosperity वाढायला लागली, पैसे वाढायला लागले, ठराविक लोक श्रीमंत व्हायला लागलेले. See the global data. Then only limited people have, the 50% of world's wealth is accumulated in 10% of people. है ना, जगह से 50% पैसा हाँ 10% लोग अनकड़े. That is accumulation by any means in very few individuals. Then fearlessness है क्या? नहीं. So क्या चल रहा है? Domination है, exploitation है. करंटली सोसाइटी में क्या चल रहा है? डोमिनेशन चल रहा है, एक्सप्लॉयटेशन चल रहा है ना. कोएग्जिस्टेंस है क्या? नहीं. सो वी आर नॉट बीइंग इन कोएग्जिस्टेंस विद नेचर, वी आर एक्सप्लॉयटिंग द नेचर. हम नेचर को एक्सप्लॉयट कर रहे हैं हमारे रिक्वायरमेंट्स के लिए, है ना. लैंड एक्विजिशन के लिए हम क्या कर रहे हैं? जंगल तोड़ रहे हैं, जंगल काट रहे हैं. व्हाट वी आर डूइंग, वी आर एक्सप्लॉयटिंग द नेचर. क्लियर? सो दिस इज व्हाट इज रिटन हियर. ओके, सो इन दोनों का फल स्वरूप क्या मिलता है? रॉन्ग अजम्पशंस का और अक्युमुलेशन का. सो ऑब्सेशन फॉर कंजम्पशन, ऑब्सेशन फॉर प्रॉफिट, ऑब्सेशन फॉर सेंशुअल प्लीजर. ऑब्सेशन का मतलब है उन्माद. ऑब्सेशन का मतलब क्या है? उन्माद. इन दो बातों में से क्या आता है? तो उन्माद आता है ना. कंजम्पशन का मतलब क्या? भोग. भोग मतलब जो हम कहते हैं ना, बड़ा बंगला, बड़ी कार, बहुत सारी जमीन जायदाद, कंजम्पशन. प्रॉफिट बुकिंग, प्रॉफिट चाहिए, बहुत प्रॉफिट चाहिए, बहुत प्रॉफिट चाहिए, इसलिए क्या करते हैं? एक्सप्लॉइट करते हैं. अगर आप देखोगे है ना, सो क्या हो रहा है ना कि अभी लॉकडाउन अनाउंस हो गया महाराष्ट्र में. सो लॉकडाउन इज अनाउंस्ड, सो उस वजह से क्या हो गया? हैव यू सीन द प्राइसेस आर गेटिंग इंक्रीज्ड. अगर आप शॉप्स में जाओगे, पर्टिकुलरली इफ यू गो टू द ग्रोसरी शॉप में अगर आप जाओगे, किराणा दुकान, तिथे काय असतं? दर वाढतात सगळ्या गोष्टींची, लगेच वाढतात. प्रत्येक किराणा वस्तूचं दर वाढला जातो. ठीक आहे? दे इनक्रीज द रेट. सो व्हॉट इज दिस? दिस इज ऑब्सेशन फॉर प्रॉफिट. दिस इज ऑब्सेशन फॉर प्रॉफिट. क्लियर? देन ऑब्सेशन फॉर सेंशुअल प्लीजर. सेंशुअल प्लीजर, अब सेंशुअल मतलब क्या? मुझे अच्छा लगता है इसलिए.
I like it, hence I will grab it. मुझे वो अच्छा लगता है इसलिए मैं उसे grab करूंगा. So that can be anything. मुझे किसी का घर अच्छा लगा. So by any means I will what we can say. By any means I will have that house. अगर मुझे उसका घर अच्छा लगा तो कुछ भी करके मैं उसे वो छीन लूंगा. I will get it. Just a second. ओके उसके बाद आता है टेररिज्म वार. ये किस वजह से है? डोमिनेशन है ना, डोमिनेशन क्रिएटिंग फियर इन द सोसाइटी. क्लियर? एंड दिस मास्टरली एक्सप्लॉयटेशन ऑफ नेचर व्हाट इट डज, रिसोर्स डिप्लीशन पॉल्यूशन ये बढ़ा रहा है. ठीक है, सो दिस इज हैपनिंग. सो व्हाट वी आर इंटरेस्टेड, वी आर नॉट एट ऑल इंटरेस्टेड इन दिस स्टक्स, वी आर इंटरेस्टेड इन दिस, वी आर इंटरेस्टेड इन हार्मनी इन दिस सोसाइटी on these four levels. Okay, ye four levels pe hame society mein harmony chahiye. Clear? Lekin wo la kaise sakte hain, how can we achieve that? So we can achieve that by using these five ways. Ye panch ways se wo achieve kar sakte hain. Pehla, education aur sanskar. Education and sanskar, we have seen the difference between education and sanskar, we have seen in previous chapters. Humne dekha hai, education gives you the skills, संस्कार्स गिव यू द वैल्यू. एजुकेशन से आपको स्किल मिलता है, संस्कार से आपको वैल्यू मिलते हैं. हेल्थ एंड सेल्फ रेगुलेशन, हेल्थ का मतलब हेल्थ इज रिलेटेड टू योर बॉडी एंड सेल्फ रेगुलेशन इज रिलेटेड टू योर सेल्फ. देन प्रोडक्शन, द प्रोडक्शन गिव्स द वर्क आउटपुट फॉर प्रोड्यूसिंग द फिजिकल फैसिलिटीज. उसके बाद आता है जस्टिस. Justice preservation, our fifth one, exchange of storage. So kya milta hai? Education sanskar leads to right understanding and right feelings, matlab happiness. Health self regulation leads to prosperity. Production work leads to prosperity. Justice preservation leads to fearlessness and coexistence. Exchange of storage leads to prosperity and fearlessness. Clear? So in panch baaton se ye panch cheeze achieve ki ja sakti hai. Getting it? So with these five things you can achieve these five things. So these are the ways, these are the five ways, or these are the five requirements, basic requirements to achieve the harmony in society. Okay, so these are the basic requirements. These are five basic requirements one should have to achieve the harmony in society. Okay, so now let us discuss what is education and sanskar. We have discussed, you know, looking for the first dimension of education sanskar. As we discussed earlier, we can see that education is develop right understanding of the harmony at all levels of being, from self to entire existence, family, society, and nature. Sanskar is to develop the basic acceptances of harmony at various levels. Education provides the commitment, preparation, and practice for living in harmony at all levels. Preparation includes learning the skills and technology for living in harmony. Our living is an expression of our sanskar. Humne kal dekha tha, I told you yesterday. So our living is an expression of our sanskar. वही यहाँ पे टेबल किया है. बस health and self regulation, what is this? We had discussed this in earlier, and we discussed किया है हमने. We have discussed it. Self regulation is the feeling of responsibility towards the body. Responsibility towards the body for nurturing, nurture करना, प्रोटेक्ट करना एंड राइट यूटिलाइजेशन करना. राइट यूटिलाइजेशन किसके लिए? फॉर प्रोडक्शन, फॉर वर्क ऑफ द फिजिकल फैसिलिटीज. हेल्थ ऑफ द बॉडी इज इंडिकेटेड बाय द फैक्ट दैट इट इज एबल टू एक्ट अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस ऑफ सेल्फ.
and the different parts of body are in harmony. So production or work. Work kya hai? Work is the effort of human being does on rest of nature, and production is the physical facility obtained from work. So production or work kya hai? तो ये दोनों जरूरी है, किस लिए? टू प्रोड्यूस दी फिजिकल फैसिलिटी, फिजिकल फैसिलिटी प्रोड्यूस करने के लिए. तो हमने देखा है प्रॉस्पेरिटी के लिए दोनों बातों जरूरी है. पहली बात, फिजिकल फैसिलिटीज आर आल्सो रिक्वायर्ड बट आर टू सर्टेन लिमिट, एंड सेकंड रिक्वायरमेंट इज राइट अंडरस्टैंडिंग. ओके, सो प्रोडक्शन वर्क क्या करता है? तो ये फिजिकल फैसिलिटीज प्रोड्यूस करने में मदद करता है. वी डू इट with this. Regarding what to produce, we have already discussed while exploring the proposals about prosperity, health and self-regulation. We have to produce physical facility required for nurturing, protection and right utilization of the body. So now how to produce, uske liye do criteria hai na. The process needs to be cyclic and mutually enriching. ये हमें नेक्स्ट चैप्टर में जरूरी है, दिस इज रिक्वायर्ड इन नेक्स्ट चैप्टर. जब हम फिजिकल फैसिलिटीज प्रोड्यूस करने के लिए वर्क करते हैं तो हम किसके साथ वर्क करते हैं? वी वर्क विद रेस्ट ऑफ नेचर, वी वर्क विद रेस्ट ऑफ नेचर एंड वी वर्क विद सोसाइटी. क्लियर? सो जब हम नेचर के साथ वर्क करते हैं तो क्या चाहिए? द प्रोसेस नीड्स टू बी साइक्लिक एंड म्यूचुअली एनरिचिंग. मतलब क्या? हम जमीन से पानी निकालते हैं, बारिश होती है, जमीन में फिर से पानी चला जाता है. साइक्लिक प्रोसेस नीड टू बी साइक्लिक. क्लियर? म्यूचुअली इनरीचिंग. अब ये म्यूचुअली इनरीचिंग का मतलब क्या हो सकता है? देखिए, हम हमारे खेत में बगीचे लगाते हैं. सपोज आम का बगीचा लगाया, आम का बगीचा लगा तो क्या होगा? So I will get the mangoes मिलेंगे. So I will be able to sell those. बेच सकते हैं, पैसे कमा सकते हैं. Yes, पैसे मिल गए. You got enrichment. At the same time, you are planting the trees. That means you are enriching the nature. You are enriching the nature. Means both of you are getting enriched. आप दोनों भी enriched हो रहे हैं. So this process need to be cyclic and mutually enriching. मतलब क्या? It has to be eco-friendly होनी चाहिए. अगर इसका contrary देखें, हम contradictory देखें तो क्या होता है ना? Coal mines होते हैं, coal mines कोयले की खदान, कोळशाच्या खाणी. Is it cyclic? No, it is not cyclic. Once you extract everything, nothing is going to grow there for thousands of years. हजारों साल तक फिर कोयला नहीं बनेगा. It's not cycling. Mutually enriching. Is it mutually enriching? No. That is the exploitation of nature. आप वो कोल लाते हो, you combust it, you produce the smoke, ash. उससे आप smoke produce करते हो, ash produce करते हो, and in turn you are deploying the nature. आप nature को deploy कर रहे हो, that is not eco-friendly. Get it? So this is what examples I give. Justice needs to be ensured in relationship with human being. It has to be people friendly. Justice चाहिए. Justice का मतलब क्या होता है? न्याय व्यवस्था में हमने देख सुना होगा word है ना, justice न्याय व्यवस्था में सुना होगा. तो justice क्या होता है? Justice मतलब क्या होना चाहिए? The decision must be naturally acceptable to both. दोनों को जो decision होगा वो दोनों को naturally acceptable होना चाहिए, तब हम कहेंगे justice exists. वरना क्लास में होता है ना, हम दो दोस्तों का झगड़ा हो जाता है तो टीचर एक को कल्प्रिट मानते हैं, एक को पनिशमेंट देते हैं, दूसरों को छोड़ देते हैं. सो जिसको पनिशमेंट मिला वो क्या सोचता है?
कि मेरे साथ इनजस्टिस हुआ, और जिसको छोड़ दिया वो सोचता है मेरे साथ जस्टिस हुआ. गेटिंग इट? सो दैट इज नॉट द जस्टिस. जस्टिस कब होगा? जब दोनों को पनिशमेंट मिलेगी. No, that's not the true actually. So what I wanted to say is, justice कब होगा? जब वो decision दोनों को naturally acceptable होगा. When the decision will be naturally acceptable to both, then only then we can say yes, there is a justice. Okay. So this resource depletion we have seen, justice preservation. वही लिखा है यहाँ पे. Yeah. So let us will read it. है ना? Read करते हैं. अगर कोई बात हो तो सामने आ जाए. A production process is cyclic. When the resources utilized in the process return to their original state in due course of their life cycle, in the absence of being in tune with the natural process, what we see ultimately is the resource depletion and pollution. ये दोनों examples मैंने दो sentence में घुसे दिए. पहला जो मैंने water का लिया था, सुनो, water हम bulb से extract करते हैं, बारिश होती है, फिर पानी आ जाता है, that is cyclic. और दूसरा जो है क्या, इन द एब्सेंस ऑफ साइक्लिक, में साइक्लिक के एब्सेंस में क्या होता है, तो अल्टीमेटली रिसोर्स डिप्लीशन होता है, पोल्यूशन होता है ना. सो वो कोल माइंस का एग्जांपल मैंने जो दिया था. सो रिसोर्स डिप्लीशन क्या है, इज द सिम्टम ऑफ यूजिंग ए नेचुरल रिसोर्स एट द रेट विच इज ग्रेटर देन द रेट एट विच इट इज प्रोड्यूस्ड इन नेचर. समझ आया? रिसोर्स डिप्लीशन कब होता है, जब उस रिसोर्स के प्रोडक्शन का रेट कंजम्पशन के रेट से कम हो. मतलब सपोज मैं हर रोज एक हजार किलो का कोल कंज्यूम करता हूं. कोल जानो, पेट्रोल का, पेट्रोल, लेट अस टॉक अबाउट पेट्रोल. 1000 लीटर का पेट्रोल मैं रोज कंज्यूम करता हूं, लेकिन तैयार कितना हो रहा है नेचर में, तो 500 लीटर तैयार हो रहा है. So, वहां पे क्या होगा, डिप्लीशन होगा, रिसोर्स डिप्लीशन. 500 का लॉस है ना. सो दिस इज रिसोर्स डिप्लीशन. क्या से यहाँ पे भी उन्होंने एक एग्जांपल दिया. फॉर एग्जांपल, इफ यू यूज फॉरेस्ट एट अ रेट ग्रेटर देन द रेट एट विच इट इज प्रोड्यूस्ड इन नेचर, देयर विल बी अ शॉर्टेज, डिप्लीशन ऑफ फॉरेस्ट. है ना, फॉरेस्ट का एग्जाम्पल दिया. Similarly, pollution indicates that we are producing something which does not return to the cycle in the nature, or it is produced at a rate that is faster than the rate at which it can return to the cycle in nature. मतलब कार्बन डाइऑक्साइड का कन्वर्जन ऑक्सीजन में जिस रेट से हो रहा है, उससे ज्यादा रेट से कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है. Carbon dioxide is being produced at a rate more than the rate of conversion of carbon dioxide into oxygen. This is pollution. Now let us will see the justice preservation. Justice is recognition of human-human relationship, its fulfillment and evaluation leading to mutual happiness. है ना, जो कि मैंने कहा था कि दोनों को accept होना चाहिए. That is naturally acceptable to both. That is mutual happiness. We had discussed earlier that human-human relationship in the feeling is the core issue. In order to ensure justice in the society, we need to develop the competence to understand and ensure justice in every individual. In case someone is not able to develop this competence and ends up doing injustice, then agar कोई इतना कॉम्पिटेंट नहीं है कि जस्टिस दे सके और वो किसी के साथ इनजस्टिस कर रहा है, तो क्या करना चाहिए? व्हाट शुड बी योर रोल? स्टॉप हिम फ्रॉम डूइंग फर्दर इनजस्टिस एज वेल एज हेल्प हिम टू डेवलप द कॉम्पिटेंस फॉर इंश्योरिंग जस्टिस. स्टॉप हिम फ्रॉम डूइंग फर्दर इनजस्टिस एज वेल एज हेल्प हिम टू डेवलप द
कॉम्पिटेंस फॉर इंश्योरिंग जस्टिस. लेट अस विल टेक एक एग्जांपल. अभी एक एग्जांपल, जो टीचर का हुआ वही, दो दोस्तों का झगड़ा हुआ है, तो टीचर ने क्या किया, टीचर ने एक को पनिशमेंट दी, दूसरे को छोड़ दिया. आप ऑब्जर्वर थे, आपने उन दोनों का झगड़ा देखा था, आपने देखा था कौन कल्प्रिट था, किसकी मिस्टेक थी. सर ने तो नहीं देखा था, आपने देखा तो आपको आपका काम क्या है, सर को बोलो सर मिस्टेक इसकी नहीं, मिस्टेक उसकी है. सो व्हाट इज दिस, यू आर हेल्पिंग द टीचर टू डेवलप द कॉम्पिटेंस फॉर इंश्योरिंग जस्टिस. सो आप क्या कर रहे हो, टीचर को हेल्प कर रहे हो, किस लिए, टू डेवलप कॉम्पिटेंस फॉर इंश्योरिंग जस्टिस. ये बात अलग है, अगर आप ऐसा करोगे तो बाद में आपका क्या होगा, दैट इज डिफरेंट इशू, बट यू हैव टू फॉलो दिस. प्रिजर्वेशन हैज टू डू विद रिलेशनशिप ऑफ ह्यूमन बीइंग विद द रेस्ट ऑफ नेचर. प्रिजर्वेशन इज द रिकॉग्निशन ऑफ रिलेशनशिप ऑफ ह्यूमन बीइंग विद द रेस्ट ऑफ नेचर, इट्स फुलफिलमेंट एंड इवैल्यूएशन लीडिंग टू म्यूचुअल फुलफिलमेंट. प्रिसाइजली preservation would remain enrichment, production and right utilization of the rest of the nature. Preservation ensures prosperity in human being, enrichment, protection and right utilization of the rest of the nature. Justice ensures fearlessness, that is trust in the society, and preservation ensures mutual fulfillment, coexistence. Okay, and exchange of storage. So exchange means sharing or exchanging physical facility with a view of mutual fulfillment and not with the obsession for profit. Exchange ka matlab kya hai? Sharing or exchanging physical facility with a view of mutual fulfillment and not with the obsession for profit. So abhi hum grocery shop ka hi example lete hain. Jaise ki maine kaha ki abhi lockdown hua to log kya kar rahe, prices increase kar rahe, शुगर की प्राइस इंक्रीज करते, शक्कर की प्राइस बढ़ा दी, ऑयल की प्राइस इंक्रीज कर दी, कुकिंग ऑयल उसकी प्राइस इंक्रीज कर दी. सो व्हाट इज दिस, दैट इज ऑब्सेशन फॉर प्रॉफिट, प्रॉफिट के लिए सब कर रहे. लेकिन हम क्या कह रहे हैं, व्हाट वी आर प्रपोजिंग हियर, देयर शुड नॉट बी ऑब्सेशन फॉर प्रॉफिट, प्राइस बढ़ाने नहीं चाहिए. बिना प्राइस बढ़ाए भी आप प्रॉफिट में कमा रहे हैं, you are earning 10%, you know? Let's say currently you are earning 10% and because of lockdown you increased the prices and you are earning 25%. So wo upar ka 15% jo hai na, wo obsession hai. So what we are proposing is, don't go for 25%, just be happy with 10%. Jab aap us 10% pe hi business karoge to hum use kahenge exchange of storage. उससे क्या होगा, mutual fulfillment होगा. आपको जितनी जरूरत है उतना margin आपको मिल जाएगा, उतना profit आपको मिल जाएगा. At the same time, with whom you are exchanging, जिसके साथ भी आप exchange कर रहे हो, जिसको भी आप सामान बेच रहे हो, वो भी happy हो जाएगा, क्योंकि उसके कुछ पैसे बच गए ना, कि नहीं? So, इससे उसका भी फुलफिलमेंट हो जाएगा. दैट इज व्हाट एक्सचेंज ऑफ स्टोरेज. द शेयरिंग इज विद इन द फैमिली और टू द एक्सटेंट ऑफ वन हैज बीन एबल टू एक्सेप्ट रिलेशनशिप, बियॉन्ड दैट इज एक्सचेंज. शेयरिंग कहां पर है, शेयरिंग हम किसे कहते हैं, जब हम फैमिली में करते हैं ना, या फिर हमारे जो क्लोज रिलेशंस में है, जैसे कि हमारे क्लोज दोस्त, तब उसे हम शेयरिंग कहते हैं. और जब हम सोसाइटी के साथ करते हैं तो उसे कहते हैं एक्सचेंज, है ना. थ्रू शेयरिंग एंड एक्सचेंज ऑफ फिजिकल फैसिलिटी ईच फैमिली कैन हैव ऑल दैट इट नीड्स एंड देयर इज म्यूचुअल फुलफिलमेंट. स्टोरेज इज प्रिजर्विंग फिजिकल फैसिलिटी आफ्टर द फुलफिलमेंट ऑफ नीड्स सो दैट इट इज अवेलेबल व्हेन रिक्वायर्ड. स्टोरेज का मतलब क्या है, प्रिजर्विंग फिजिकल फैसिलिटी, कब, आफ्टर फुलफिलमेंट ऑफ नीड्स. This is done with a view of mutual fulfillment and not with the obsession of accumulation or exploitation. Okay, so this part was remained that we covered. See, actually, these are the terminologies
यू नीड टू रीड एंड यू नीड टू रिमेंबर. ये टर्मिनोलॉजीज है, आपको रिमेंबर करनी है, याद रखनी है. पर्टिकुलरली दीज फाइव, पर्टिकुलरली ये पांच टर्मिनोलॉजीज, दीज आर रिक्वायर्ड ओके टू बी विद आपको. ओके सो आई गेस यू रीच्ड अबाउट द एंड ऑफ लेक्चर. इट्स 1:42. ठीक है गाइज, वी विल स्टॉप हियर फॉर टुडे. नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टार्ट फ्रॉम नेक्स्ट लेक्चर विल स्टार्ट फ्रॉम नेक्स्ट विद नेक्स्ट चैप्टर. Thank you very much. Have a nice day ahead. Hello, sir. हाँ बोला बोला बोला. I'm available. बोला. Sir, report writing ते mechanics चले आये का? Mechanics? Report writing. Mechanics? Workshop मतलब sir? Workshop मधे mechanics नहीं है, mechanicals है. असाइनमेंट नाही ते वेगळं वर्कशॉप आहे, ते एक्सपेरिमेंट आहेत वर्कशॉपचे. वर्कशॉप रायटिंग थर्ड का सर? हा वर्कशॉप रायटिंग थर्ड लिहायचं का ते? थांबा तुम्हाला सांगतो, एकच मिनिट मी ओपन करतो आणि तुम्हाला व्यवस्थित सांगतो ते वर्कशॉप काय आहे आणि काय लिहायचं तुम्हाला. ओके बघा इथं काय काय टाकलंय बघा. पहिला आहे सिलेबसची फाईल, ठीक आहे. दुसरा जे आहे राईटअप फ्रॉम इलेक्ट्रॉनिक्स इंजिनिअरिंग. हा हे दोन एक्सपेरिमेंट इलेक्ट्रॉनिक्सचे आहेत. एक्सपेरिमेंट नंबर 3 आणि एक्सपेरिमेंट नंबर 4 हा वर्कशॉपचा आहे, मेकॅनिकल वर्कशॉपचा. मेकॅनिकल वर्कशॉपचा, बेसिक मेकॅनिकलचा नाही बरं का. हा मेकॅनिकल वर्कशॉपचा एक्सपेरिमेंट नंबर 3 आणि एक्सपेरिमेंट नंबर 4 आहे. तर हे चारही लिहायचे तुम्हाला, 1, 2, 3, 4 हे चारही लिहायचे पूर्ण. हे चारही वेगळे आहेत, हे बीएमए चे नाही आहेत. हॅलो ओके सर, येते का लक्षात? यस सर, यस सर. ओके हे चारही घ्यायचे, त्याची लिंक कदम सर तुम्हाला शेअर करतील कशावर पाठवायचंय ते. आता हे लिहायचं कुठं? तर हे कुठेही लिहा, लूज पेजेस वर लिहा, तुमच्या वहीमध्ये लिहा जागा शिल्लक असेल तर. हा तुम्हाला काय सॉफ्ट कॉपीज पाठवायचे स्कॅन करून. ओके व्यवस्थित लिहा, या लिखाणामध्ये काही अडचण नाही ना. मी शॉर्ट करून टाकलेले आहे भरपूर. सो मच आय हॅव मेड जेवढं शक्य आहे तेवढं शॉर्ट केले. ठीक आहे. ड्रॉइंग वगैरे थोडस जरा बघा, काय जास्त ड्रॉइंग स्ट्रेस देऊ नका. ठीक आहे थोडं बहुत इकडे तिकडं. राईटअप मात्र व्यवस्थित आहे तसलायचं, आहे तसलायचं. त्याच्यामध्ये बघा मिलिंग मशीन फक्त तुमच्या सिलेबसला नाही, मिलिंग मशीन बाकी सगळं तुमच्या सिलेबसचा पार्ट आहे. त्याच्यामुळे तुमचा अभ्यास होणारच आहे. गेटिंग इट? सो नथिंग टू वरी. ओके अजून काही डाऊट? ठीक है. नो थैंक यू, देन वी स्टॉप.